محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد أربعين نبوي حديث نمبر بارہ غیر متعلق سے اجتناب. اجتناب کہتے ہیں جین نون با, جین نون با جم کہتے ہیں پہلو کو, اور اجتناب کا مطلب ہوتا ہے کسی چیز سے پہلو تہی کرنا, یعنی اپنے پہلو کو بھی اس سے الگ رکھنا. اور اگر آپ دیکھیں تو اجتناب کا مطلب کیا ہے, ایبسٹیننس, کسی چیز سے بالکل پرہیز کرنا اور اس سے دور رہنا. عن ابی ہریرہ رضی اللہ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم من حسن الاسلام المرء ترکہ ما لا یعنیہ. حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ایک انسان کے دین اور اسلام کے حسن میں سے بات کیا ہے, ترک ہو کہ وہ چھوڑ دے کس کو, ما لا یعنی, جو لا یعنی ہے اس کو ترک کر دے. چھوٹی سی حدیث ہے اور جامع سے الفاظ ہیں, لیکن ایک بہت اہم اور ایک بہت گہرا پیغام جو ہے وہ حدیث میں دیا جا رہا ہے. سب سے پہلا حصہ اگر آپ حدیث کا دیکھیں تو اس میں آ رہا ہے من حسن الاسلام المرئی, ایک مرد ایک آدمی کے اسلام اور دین کے حسن کے لیے ایک نسخہ بتایا جا رہا ہے. تو نسخہ سننے اور سمجھنے سے پہلے سب سے پہلے تو یہ غور کر لیجئے, اور یہ پیغام مل رہا ہے کہ صرف اسلام قبول کرنا, کلمہ پڑھنا ضروری نہیں ہے. اسلام میں داخل ہونا, اسلام کا دعویٰ کرنا یا مسلمان بننا ضروری نہیں ہے. مسلمان بننے کے بعد اپنے اسلام اور اپنے دین میں حسن پیدا کرنا بھی ضروری ہے, اپنے دین اور اپنے اسلام میں حسن پیدا کرنا بھی ضروری ہے. اور آپ کو پتہ ہے کہ جب ایک مسلم اپنے انداز میں حسن پیدا کر لیتا ہے تو پھر وہ مسلم اور مومن کیا بن جاتا ہے, پھر وہ محسن بن جاتا ہے, پھر وہ محسن بن جاتا ہے. اللہ سبحانہ تعالی کی صفت ہے کہ وہ محسن ہے. محمد صلی اللہ علیہ وسلم محسن انسانیت, رحمت للعالمین, محسن انسانیت کہہ کر پکارے جاتے ہیں. تو اسی طرح ایک شخص جب دائرہ اسلام میں داخل ہوتا ہے تو جہاں قرآن اس کو کہتا ہے کہ فَاسْتَبِقُوا الْخَيْرَاتِ, نیکیوں میں دوڑ لگاؤ اور نیکیوں میں ایک دوسرے سے آگے گزرو, تو نیکیوں میں دوڑ لگانے کے ساتھ ساتھ ان نیکیوں کے اندر حسن پیدا کرنا بھی ضروری ہے. تو مومن کو, مسلم کو پھر اس کا احسان کا رویہ محسن بنا دیتا ہے. اور محسن کون ہے؟ محسن وہ ہے جو اللہ کا محبوب ہے, محسن وہ ہے جسے اللہ محبت کرتا ہے. اللہ سبحانہ تعالیٰ نے قرآن میں فرمایا احسنو, کہ تم احسان کیا کرو. کیوں کریں؟ ان اللہ یحب المحسنین, اللہ احسان کرنے والوں سے محبت کرتا ہے. تو یہ وہ احسان اور حسن ہے جو دین میں پیدا کرنا ضروری ہے. دین میں حسن پیدا کرنے کے لیے کن کن چیزوں کا حسن ضروری ہے؟ عبادات میں حسن, اخلاق میں حسن, اور معاملات میں حسن ضروری ہے. تین چیزوں میں حسن ہوگا تو انشاءاللہ دین اسلام اور مسلم محسن بن جائے گا, اور اس کا اسلام جو ہے وہ حسین اور خوبصورت بن جائے گا. ایسا دین بن جائے گا کہ اس محسن کے دین کو دیکھ کر لوگ اس کے دین کی طرف قائل ہوں گے, مائل ہوں گے, اٹریکٹ ہوں گے. اللہ ہمیں اپنے دین میں حسن پیدا کرنے کی توفیق عطا فرما. دین میں حسن کے لیے عبادات میں حسن ضروری ہے. اور عبادات کا حسن کیا ہے؟ حدیث کے الفاظ آتے ہیں نا کہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے پوچھا گیا کہ احسان کیا ہے, ہم نے حدیث پڑھی, حدیث جبرائیل. تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم سے جب حضرت جبرائیل علیہ السلام نے پوچھا تھا کہ احسان کیا ہے تو انہوں نے کیا فرمایا تھا؟ عبادات کے حسن کا تذکرہ فرمایا تھا نا, کہ تو عبادت کیسے کر کہ جیسے تو اللہ کو دیکھ رہا ہے, اور اگر ایسے نہیں کر سکتا تو کم از کم ایسے تو کر کہ گویا
अल्लाह तुझे देख रहा है। तो ये नमाज में एहसान है कि नमाज पढ़ते हुए ये कैफियत हो कि मेरा रब मुझे देख रहा है, ये नमाज में हुसन है। और यही फिर कैफियत जब इंसान के ऊपर तारी होती है कि मेरा मोहसिन रब मुझे उस मुलाकात में देख रहा है, और मैं यजुन्नून अन्नहु मुलाकू रब्बहु, मैं उसकी मुलाकात में उसके सामने हाजिर हूँ, उस मुलाकात में मुझे वो देख रहा है, समी बसीर अलीम खबीर सब कुछ देख रहा है। तो ये नमाज में हुसन का जरिया भी है और ये नमाज हसीन भी है। इसी तरह अगर इबादात में हुसन पर देखें तो सदका और खैरात में हुसन का तरीका और मोहसिन के सदके का तरीका ये है कि मोहसिन सदका करता है, एहसान करता है, लेकिन एहसान जताता नहीं। सदके में हुसन का तरीका अल्लाह ने कुरान में सूरह बकरा में फरमाया ना, या यो लजीना आमनु लतुबतिलु सदकातकुम बिल मन्नी वल अज़ा, कि ए ईमान लाने वालों जब सदका और खैरात करते हो तो अपने सदका और खैरात को किसके साथ, एहसान के साथ, दुख के साथ और रिया और दिखावा करके अपने सदके और खैरात को जाया ना करो। तो ये सदकात में एहसान और हुसन है कि सदका किया तो जाए लेकिन एहसान जिताया ना जाए। अखलाक का हुसन क्या है और मामलात का हुसन क्या है? मामलात में हुसन में बहुत दफा आपको डेफिनेशन बताती हूँ कि आपस की डीलिंग्स का हुसन, वालिदैन, औलाद, अजवाज, ये सब क्या है, ये अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से हमारे इम्तिहान के पर्चे है ना, ये सब हमारे रिश्ते नाते जो ह्यूमन रिलेशनशिप्स हमारे इर्द गिर्द है इनके बारे में ये जेहन नशीन कर लीजिए कि ये सब अल्लाह सुब्हाना ताला की तरफ से दी गई असाइनमेंट्स हैं, ये वर्कशीट्स हैं जो अल्लाह सुब्हाना ताला ने हमें इस इम्तिहान गाह में दी है। तो इन इम्तिहान के पर्चों को भी हमें हुसन से अदा करना है। ये हुस्ने मामलात हैं जो दीन को मजीद हसीन बना देते हैं और मुस्लिम को इतना हसीन बना देते हैं कि उसके हुस्ने मामलात की वजह से लोग उसके दीन की तरफ अट्रैक्ट और माइल होते चले जाते हैं। तो मामलात का हुसन क्या है कि कोई शख्स अपने फर्ज से पढ़ के करे, अपने फर्ज से बढ़ के करे, वो शख्स जो उसके ऊपर किसी चीज का हक रखता है उसको उसके हक से ज्यादा दे। और एहसान मामलात में ये है कि अपने किसी दुनियावी फायदे के लिए नहीं, खालिसतन अल्लाह की रजा के लिए काम किया जाए, उस मोहसिन की रजा के लिए किया जाए, और या महज किसी दूसरे को सुकून और राहत देने के लिए किया जाए। तो ये मामलात का हुसन, ये मामलात का हुसन है, ये दूसरा हुसन है जो दीन में हुसन पैदा करने के लिए जरूरी है। और तीसरी चीज जिसमें हुसन पैदा करना जरूरी है वो अखलाक है, वो अखलाक है कि जिसके लिए हमें नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीस के अल्फाज वाज़ह तौर पर पता चलते हैं कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया वो रिसाली उत्ते ममकारिम अखलाक, कि मुझे तो भेजा ही इसलिए गया था। हदीस में आपने फरमाया कि बुराई साहब मुझे भेजा ही इसलिए गया था, मुझे मबूस ही इसलिए किया गया था कि मैं अच्छे अखलाक की तकमील करूं। और फिर आपने अच्छे अखलाक की तकमील की तो अल्लाह सुबहाना ताला ने कितना बड़ा दर्जा मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक के लिए फरमाया, इन्ना का लाला खुलुके नजीम, कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम आपको हमने भेजा ही अखलाक की तकमील के लिए था, और आपके अखलाक क्या है, आप बुलंद तरीन अखलाक के पैमाने पर फायज है। लेकिन अगर हम देखें तो आप जरूरी ये बात महसूस करेंगे कि कुरान ने तो हमें उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फर्द बना दिया जिनको भेजने का मकसद अखलाक की तकमील था, जिनके अपने अखलाक जो है वो बुलंद तरीन थे और जिनका नमूना हमारे लिए नमूना बनाया गया। लेकिन उम्मत मोहम्मदी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के अखलाक शायद दूसरी अकवाम से बहुत ज्यादा बदतर नजर आते हैं। अगर गैर मुस्लिम कौमों के अखलाक देखें तो वो मुस्कुराते भी हैं, उसने सलूक भी करते हैं, उसने मामलात भी करते हैं, पोलाइटनेस भी है, रिफाइंड भी है, कर्टियस भी है, हेल्पफुल भी है, वेल नेचर्ड भी है, और बहुत ज्यादा आप देखें कि मुसलमानों की और खासतौर पर पाकिस्तानियों के मिजाज तो ये कि नाक पर गुस्सा और पेशानी के ऊपर सिलबटे और जबान के अंदर बदखुलकी है। अल्लाह कुरान में क्या फरमाते हैं, छेवे सिपारे के शुरू की पहली आयत, ला युहिब्बुल्लाहुल जहर बिस्सुई, अल्लाह को तो बदगोई से की हुई बातें पसंद नहीं है। लेकिन आज इतनी बद अखलाकियां, इतनी बदजबानियां बहस इसलिए कि शायद हम दीन के अंदर दाखिल होने के बाद, और आपने बहुत दफा देखा होगा कि शायद दीनदार ज्यादा बद अखलाक है, वो मिजाज की सख्ती और तलखी, ये बात ज़ेहन नशीन रखा करें कि जब हम कुरान पकड़ लेते हैं, जब हम हदीस थाम लेते हैं, जब हम कुरान के साथ जुड़ जाते हैं तो फिर हम अपनी जात की नुमाइंदगी नहीं कर रहे होते हैं, हम अपने घर वालों की नुमाइंदगी, अपनी बरादरी की नुमाइंदगी नहीं कर रहे होते। कुरान को थामने वाला और कुरान को पढ़ने वाला किसकी नुमाइंदगी कर रहा होता है?
आज इस पैगाम से नजर आ रहे हैं, वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की नुमाइंदगी कर रहे हैं। वो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो बुलंद तरीन अखलाक के पैमाने पर फाइज थे, वो तो उनका नुमाइंदा है, वो तो उनके दीन का तारुफ करवा रहे हैं। अगर उसके रवैये के अंदर बदखुल्की है, बदजबानी है, उसके कलाम के अंदर टेढ़े तिरछे जुमले हैं, तो उसके अखलाक के साथ लोग किसको पहचान रहे हैं? उसके दीन को, उसके कुरान को, उसके इस्लाम को। हाथों में इतनी लंबी तस्बीह लेकिन जबान के ऊपर गाली गलोच, मुझे बताएं क्या ये मुसलमान का तरीका है? मुझे अलावा इकबाल ने फरमाया ये मुसलमान है, ये अंदाजे मुसलमानी है। तो यही वो अखलाक है जिसकी अहमियत बहुत ज्यादा। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया था कि तुम्हें से बेहतरीन कौन है? जिसके अखलाक अच्छे हैं। तुम्हें से बेहतरीन वही है जिसके अखलाक अच्छे हैं। अल्लाह हमें उसने अखलाक से मुत्तसिफ फरमाए, और अखलाक को बिगाड़ने वाली चीज जबान की हिफाजत हम सब के लिए आसान बना दे। क्योंकि अखलाक को तो जाहिर है, कौन सी चीज सबसे ज्यादा चीज हमारे जिस्म में, कौन सा हमारा उज्व है? क्या हमारी आंखें, क्या हमारे हाथ पांव? बद अखलाकी का सबसे पहला आला जबान है। बद अखलाकी का सबसे पहला आला जो है वो जबान है। और अखलाक को संवारने का सबसे पहला तरीका जो है वो जबान को लगाम डालना और अपनी जबान की हिफाजत करना। इखलाक कितने ज्यादा अहम है। दोहरा ले कुछ हदीसें कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया था कि कयामत के दिन जब अमाल को तोला जाएगा, आपको पता है ना क्या, कयामत के दिन तो अमाल को वजन मिल जाना है, उनको जिस्म मिल जाना है, और नेकियों के पलड़े और गुनाहों के पलड़े को झुकने का तसव्वुर हमें बार बार कुरान सिखाता है। फमन सकुलत मवाज़ीना हो बहुमफीशत और राजिया, वमन खफत मवाजी न हो फाउमुखू हाविया, हल्के हो गए तो हावी और भारी हो गए नेकियों के पलड़े, तो फिर क्या है, ईशत और राजिया। तो लिहाजा आप देखें कि आपने फरमाया, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि कयामत के दिन जिस दिन अमाल को तोला जाएगा, वजन के लिहाज से सबसे भारी अमल कौन से होंगे? हदीस के अल्फाज हैं, अस्कलु फिल मीजान, मीजान अमल में सबसे भारी अमल कौन से होंगे? लोग समझते हैं कि शायद तहज्जुद होगी और तस्बीहात होंगी और वज़ाइफ होंगे और कुरान होगा। असल बात तो ये तस्बीहात, ये वज़ाइफ, ये तहज्जुद मुझे जब्ते नफ्स भी सिखाते हैं और जब्ते लिसान भी सिखाते हैं। बताएं क्या ख्याल है, नमाज क्या सिखाती है, तलावत कुरान क्या सिखाती है, तस्बीहात क्या सिखाती है? लंबे लंबे वज़ाइफ के बाद गाली गलौज क्या जेब देती है? उस तस्बीह ने और उस वज़ाइफ ने तो बुनियादी तौर पर मुझे सेल्फ कंट्रोल ही नहीं, मुझे जब्ते नफ्स और जब्ते लिसान सिखाया था, अपनी जबान को आसन कलिमात से सजाना सिखाया था। अगर उसी तस्बी और उसी जिक्र के बाद उसी जबान के ऊपर खराफात और मोमल और ला यानी जुमले हुए, तो वो तस्बी शायद तरबियत का जरिया और वो जिक्र जो है वो तरबियत का जरिया नहीं बना। तो कयामत के दिन जब अमाल को तोला जाएगा, तो वजन के लिहाज से सबसे भारी अमल हुस्ने अखलाक के होंगे। अल्लाह हमें हुस्ने अखलाक से मुत्तसिब फरमाए, अल्लाह बद अखलाकियों से बचने की तौफीक अता फरमाए, अल्लाह जबान की हिफाजत हम सब के लिए आसान बनाए। अब वो इतना प्यारा वो हदीस का वादा है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सहाबा इकराम की महफिल में तशरीफ फरमाते और आपने सहाबा इकराम से मुखातिब होकर फरमाया था, लेकिन यहाँ पे मुखातिब सिर्फ सहाबा से नहीं है, हमको भी हदीस का वैसा ही पैगाम मिलता है कि आपने फरमाया कि तुम में से मुझे सबसे ज्यादा महबूब, तुम में से मुझे सबसे ज्यादा महबूब और नशिस्त में मुझसे सबसे ज्यादा करीब। नशिस्त वहां मदीना में मस्जिद नबी में भी, लेकिन जन्नत में भी, जन्नत में भी निश्चित होगी ना, नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के करीब कुछ लोग होंगे जो सुबह शाम ही मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के साथ जन्नत में चलते फिरते होंगे। तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया तुम में से मुझे सबसे ज्यादा महबूब और निश्चित में मुझसे सबसे ज्यादा करीब कौन होगा? हाँ, जिसके अखलाक अच्छे हैं, जिसके अखलाक अच्छे हैं। और फिर आपने वॉन फरमाया तुम में से मुझे सबसे ज्यादा नापसंद और निश्चित ने मुझसे सबसे ज्यादा दूर कौन होगा? अल्लाह हमें उनमें ना बनाए जिसके अखलाक बुरे हैं। ये अखलाक है, ये अखलाक है। आज लोग अखलाक को क्या इतनी अहमियत देते हैं, और लोगों को छोड़ दीजिए, क्या हम अखलाक को इतनी अहमियत देते हैं? डिड वी एवर नो कि अखलाक इतने अहम है? ये जन्नत में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के कुर्ब का जरिया बन जाएंगे, आपकी सिफारिश और शिफात का जरिया बन जाएंगे, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हमसाएगी। वो जो सहाबा और सहाबियात दुआएं मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से दरख्वास्त करके दुआएं मंगवाते थे कि या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मेरे लिए दुआ करें कि अल्लाह जन्नत में मुझे आपकी हमसाएगी दे दें, और आप उनके लिए हाथ उठा के खुशकिस्मतों के लिए दुआ करते थे अल्लाहुम्मा रफ़क़ाई फिल जन्ना, तो मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रफाकत किसको मिलेगी? जिसके अखलाक अच्छे होंगे, जिसके अखलाक अच्छे होंगे।
अल्लाह हमें अपने अखलाक में हुसन पैदा करने की तौफीक अता फरमा। और आपने ये भी वॉर्न किया था, आपने फरमाया कि बदबख्त तरीन है वो शख्स, यानी इंतहाई बदकिस्मत है। हो सकता है उसके पास माल हो, दौलत हो, नेमतें हो, सब कुछ हो, हुकूमत हो, ओहदा हो, इख्तदार हो, शोहरत हो, नामवरी हो, बहुत कुछ हो, लेकिन बदबख्त तरीन है वो शख्स जिसकी बद अखलाकी की वजह से लोग उसे मिलना छोड़ते। होते हैं कुछ लोग इतने बद अखलाक होते, लोग कहते हैं उसके उसे कौन मुंह लगे, उसे तो मिलते सारी शिकवे शिकायतें, नाराजगियां, खफगियां, बदतमीजियां, बदजबानियां, हम नहीं भाई उसे बात करते, उसके मुंह कौन लगे। तो ये बदकिस्मत तरीन है वो शख्स जिसकी बद अखलाकी की वजह से लोग उसको मिलना छोड़ते। नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आईना देखने की दुआ कौन सी सिखाई है, है ना, अल्लाह जैसे तूने क्या खूबसूरत बनाया है, जैसे तूने मेरा मुझे हसीन बनाया। पहले तो एतराफ है ना कि शुक्र भी और एतराफ भी अल्लाह की नेमत का कि अल्लाह तूने मेरा चेहरा हसीन बनाया, अल्हम्दुलिल्लाह, सुमा अल्हम्दुलिल्लाह। अल्लाह हमें शाकिर ही रखे, तकब्बुर नहीं लेकिन शुक्र करके अपने चेहरे के हुसन का एतराफ करने की तौफीक अता फरमाए। तो अल्लाह जैसे तूने मेरा चेहरा खूबसूरत बनाया, क्या बना दे, मेरे अखलाक भी खूबसूरत बना दे, है ना। और चेहरा खूबसूरत है तो इस पर तो तकब्बुर है ही नहीं, ये किसने बनाया, ये तो असल मुसव्विर ने बनाया, उस पर काय का घुमंड और उस पर क्या गुरूर, या किसी को चेहरे को अपने से हकीर समझने का क्या तसव्वुर। असल में हमारा कमाल हमारे चेहरे पर तो है ही नहीं, हमारा कमाल कहाँ पर है, हमारे चेहरे का हुसन तो हमारा कमाल है ही नहीं, वो तो अल्लाह की देन और अल्लाह की नेमत है। हमारा कमाल अगर कोई टूटा फूटा है वो तो हमारे हुस्न अखलाक में है ना। तो अल्लाह हमें उसकी हसासियत भी दे, और जितने हसास हम अपने चेहरे के हुसन और अपने लिबास और अपने माहौल के हुसन के हवाले से हैं, अल्लाह उसे ज्यादा हसास हम अपने अपने अखलाक के हुसन के बारे में बन जाएं। जितने हमें चेहरे के धब्बों की टेंशन है उससे ज्यादा हमें अपने बदअखलाकी के धब्बों की फिक्र पैदा हो जाए। और फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कुरान मसनून दुआ भी सिखाई है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन मुनक़िरातिल अख़लाक़। अल्लाह मैं तुझसे पना मांगती हूँ किस चीज से, मुनकर अखलाक से। मुनकर अखलाक यानी मुनकर अखलाक वो है कि जिसको अल्लाह पसंद नहीं करता, जिन मुनकर अखलाक को अल्लाह तू मेरे लिए पसंद नहीं करता, मैं पना मांगती हूँ अखलाक से। तो बहुत ही खूबसूरत दुआ है, छोटी सी, इसमें और हिस्सा भी है, अल्लाहुम्मा इन्नी अऊज़ु बिका मिन मुनक़िरातिल अखलाक वल अमाल वल अहवाय वल अदवा। लेकिन अगर कभी अखलाक में बद अखलाकी हो जाए तो फिर कम से कम इतना छोटा सा हिस्सा जरूर पढ़ लिया करे मसनून दुआएं। इंशाल्लाह जब ये हमारी जबान पर जारी होगी तो जरूर कबूल भी होगी और सुन्नतों के इत्तेबा का अजर भी मिलेगा। अल्लाह सुब्हान तआला हमें जबान की हिफाजत की भी तौफीक अता फरमाए। अच्छा जनाब, अब हदीस का अगर बाकी का हिस्सा देखें तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने क्या फरमाया कि एक शख्स के, एक मर्द के इस्लाम के हुसन, अभी तो हमने देखा ना कि इस्लाम के हुसन के तीन तरीके हैं कि इबादात में हुसन हो, अखलाक में हुसन हो और मामलात में हुसन हो। यहाँ पर इस्लाम के हुसन का तरीका क्या बताया जा रहा है, तर्कुहु माला यानी कि वो क्या करे, वो हर वो चीज छोड़ दे, हर वो चीज छोड़ दे जो क्या है, जो ला यानी है। यानी अगर हम अपने इस्लाम में हुसन पैदा करना चाहते हैं या हम मुस्लिम से मोहसिन बनना चाहते हैं तो फिर नुस्खा क्या है कि ला यानी चीजों को छोड़ दिया जाए। ला यानी चीजों से क्या मतलब है, हम सब चाहते हैं कि हम मोहसिन बने, हमारा इस्लाम हसीन हो जाए, हमारे हसीन इस्लाम से लोग इस्लाम की तरफ माइल हो जाएं, तो ला यानी चीजें कौन सी, इनको समझना जरूरी है। ला यानी चीजों का मतलब दो तीन हवालों से है। एक तो मतलब ये है कि ला यानी चीजें वो हैं जो बेकार है, बेकार, बेमकसद, नॉन प्रोडक्टिव, फजूल, मोमल सी, यूजलेस, नॉन प्रोडक्टिव चीजें बुनियादी तौर पर ला यानी चीजें, जिससे कोई हासिल नहीं है, कोई फायदा नहीं है, कोई उसकी यूटिलिटी नहीं है, कोई उससे मुफीद असरात नहीं होते उस काम को करने या उस चीज को अडॉप्ट करने से। तो ऐसी ला हासिल, बेकार ला यानी चीज, मसलन अगर आपको मिसाल दूं तो सूरह लुकमान में एक बहुत बड़ी ला यानी चीज को अल्लाह सुब्हानहू तआला ने कबीरा गुनाह करार दिया है। सूरह लुकमान की बिल्कुल इब्तिदा ही में, पहले ही रुकू में अल्लाह सुब्हानहू तआला ने फरमाया, वमिन अन्नास मन यश्री लहवल हदीस, के लोगों में से कुछ लोग ऐसे हैं जो लहवल हदीस का सौदा करते हैं। और वो क्यों करते हैं, लियुज़िल अन्नास, ताकि वो लोगों को बगैर इल्म, इल्म से, हसल हकीकी इल्म से दूर रखे, लोगों को गुमराह कर दें और उनको भटका दें। तो लहवल हदीस एक ला यानी चीज है। और लहवल हदीस क्या है,
बेकार की मोमल्ला यानी गुफ्तगूज कॉन्वर्सेशंस, जैसे बहुत दफा गेट टुगेदर्स में फजूल सा मजाक उड़ाया जाता है। सूरह हुजरात में ये सारे तसव्वुरात मौजूद है, मजाक उड़ाए जा रहे हैं, तनकीद की जा रही है, लेग पुलिंग की जा रही है, नाम रखे जा रहे हैं, नकलें उतारी जा रही हैं, या मोमल और बेकार किस्म के या फहश किस्म के लतीफे और जोक शेयर किए जा रहे हैं। ये सारी गुफ्तगू क्या है, ला हासिल नहीं है क्या? उससे कोई पॉजिटिविटी, कोई उससे मुस्बित काम, कोई उससे पॉजिटिव रिजल्ट्स मुरतब होते? तो ऐसी हर किस्म की पॉइंटलेस ला यानी बेकार की गुफ्तगू, हमें हदीस से पता चलता है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ऐसी बेकार की ला यानी गुफ्तगू को हराम करता गुनाहों की फहरिस्त में शामिल फरमाया है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या मैं तुम्हें हराम करता अमाल की फहरिस्त ना बता दूं? क्या मैं तुम्हें हराम करता अमाल की फहरिस्त ना बता दूं? और फिर इसमें आपने क्या फरमाया, अल्लाह के साथ शरीक करना, माओं को सताना, बेटियों को जिंदा दफन करना, बेकार की ला यानी गुफ्तगू करना और हिरस और बुखल करना। तो ये पांच चीजें हैं जिसको आपने हाईलाइटेड प्रोनाउंस्ड कबीरा गुनाहों की फहरिस्त में बताया, और बेकार की गुफ्तगू इनमें से है। दीन इस्लाम में हुसन भी तब पैदा होगा जब ऐसी बेकार मोमल गुफ्तगू को अपनी जिंदगी में से निकाल लिया जाएगा। पॉइंटलेस कॉन्वर्सेशन जस्ट फॉर द हैक ऑफ इट, वो जो कान पर मोबाइल लगा के और सुनाओ, फिर जब बात खत्म हो गई है तो और सुनाओ, आपने मेरा पूछ लिया, मैंने आपको पूछ लिया, जो काम था, जो बात था, जो मकसद था, गरज था, वो पूरा हो गया, उसके बाद और सुनाओ। अब जब ये और सुनाओ के बाद गुफ्तगू होती है ना, तो ये जनरली कौन सी होती है, वो ला यानी होती, वो ला यानी होती। तो लिहाजा बेकार की ला यानी गुफ्तगू, और फिर गुफ्तगू है, या फिर आप ये देख लीजिए कि लावल हदीस के जुमरे में सिर्फ कॉन्वर्सेशन नहीं है, ये सारे जो आप किस्से कहानियां, जिसमें झूठ की भी आमेजिश बहुत ज्यादा है, किस्से हैं, कहानियां हैं, नावल हैं, अफसाने हैं, फिल्में हैं, ड्रामे हैं, मौसीकी, नाच गाना, क्या ख्याल है इसमें सब कुछ कोई चीज प्रोडक्टिव है, कोई पॉजिटिव असरात? बल्कि ये तो पॉजिटिव की बजाय टोटली नेगेटिव और टोटली गलत असरात मुरतब करने वाली है। तो ये सब चीजें बेकार भी हैं, फजूल भी हैं और ला यानी के कैटेगरी के अंदर शामिल होने वाली भी हैं। मैं आपको ये जरूरी बताती जाऊं, आप देखिए कि एक मोमिन का क्या तरीका होता है ऐसी चीजों के साथ। जब उसको कोई शख्स उस चीज की तरफ दावत देता है, या कोई शख्स ऐसा ला यानी सा काम कर रहा है, या ऐसी कॉन्वर्सेशन या ऐसी एक्टिविटी कर रहा है, तो मोमिन का क्या तरीका होता है? अगर कोई जहालत के साथ उसके साथ पेश आ रहा है तो कुरान क्या तरीका सिखाता है? वाइजा खातबहुमुल जाहिलून कौलू सलामा। कोई उसके साथ जहालत से पेश आ रहा है, जहालत के कामों या इस किस्म की चीजों के अंदर उसको मुलविस करने की कोशिश कर रहा है, तो मोमिन कहता है भाई सलाम अलैकुम, तुम जानो तुम्हारी जिंदगी जाने, मेरे लिए इन कामों में कोई इंटरेस्ट नहीं है। इसी तरह अगर मोमिन किसी लघवियात के ऊपर से गुजरता है तो सूरह फुरकान में मोमिन की सिफत इबादुर रहमान की सिफत बताई गई है, इजा मर्रु बिल लघवी मर्रु करामा। लघवियात के ऊपर मुम्मल बेकार ला यानी नॉन प्रोडक्टिव फजूल चीजों के ऊपर से उसका गुजर होता है, कोई ऐसी एक्टिविटी और ऐसी सरगर्मी हो रही है, तो मोमिन कैसे गुजरता है? मर्रु करामा, इज्जत से अपना उसका पार्ट एंड पार्सल नहीं बन जाता, उनकी थाली का चट्टा बट्टा नहीं बन जाता, पार्टी टू द होल ला यानी एक्टिविटी नहीं बन जाता, मर्रु करामा, इज्जत से शराफत से वो गुजर जाता है। कुरान में ही मोमिनों की, अल्लाह के बंदों की इबादुर रहमान की ये सिफत बताई गई है, उनके अंदर इंडल्ज नहीं करता, उनके अंदर कूद नहीं जाता, उनके साथ इन्वॉल्व नहीं हो जाता, उनके साथ पार्टिसिपेट नहीं करने लगता। क्यों नहीं करता मोमिन ये सारे ला यानी काम? क्योंकि एक मुसलमान को कलमा को आखिरत पर ईमान रखने वाले और फिक्र आखिरत से आशना होने वाले को क्या पता है कि दुनिया क्या है? उसको पता है कि दुनिया की जिंदगी क्या है? इम्तिहान का है। मुस्लिम और मोमिन को तो पता है ना कि उसकी जिंदगी इम्तिहान का है, ये दुनिया नहीं है, ये तो मेरा इम्तिहान का है, एग्जामिनेशन हॉल है। तो एग्जामिनेशन हॉल में फिर कैसे रहेगा? ला यानी कामों के अंदर इंडल्ज और पार्टिसिपेट और इन्वॉल्व करेगा, क्या करेगा? स्टूडेंट एग्जामिनेशन हॉल में एक नालायक से नालायक शागिर्द और एक नालायक से नालायक बच्चा जो है वो इम्तिहान गाह में और एग्जामिनेशन हॉल में, क्या ख्याल है? एक तो उसको ये एहसास होता है कि मैं इम्तिहान गाह में हूँ, एग्जामिनेशन हॉल में सारे बैठे हुए हैं कि नहीं, वो तो मैट्रिक इम्तिहान में ही हम बैठ गए थे,
हाँ भाई, मैट्रिक इम्तिहान के बाद वो तो सारे मैट्रिक पास, यहाँ पे तो सारे पढ़े लिखे हैं, पता नहीं कितने कितने पढ़े हुए हैं, लेकिन एग्जामिनेशन हॉल का एक्सपीरियंस तो हम सबको है ना, नालायक से नालायक शागिर्द को नंबर वन ये एहसास होता है कि मैं इम्तिहान गांव में, घर में नहीं हूँ, लॉन में नहीं हूँ, पार्क में नहीं हूँ, होटलिंग करने नहीं आया, डाइन आउट करने नहीं आया, मैं किसी कॉन्सर्ट में नहीं बैठा, मैं एग्जामिनेशन हॉल में हूँ, होता है कि नहीं होता एहसास। और फिर दूसरी बात, उसको पता होता है कि मैंने ये पर्चा भी हल करना है, और पर्चा अपनी मर्जी से नहीं, किसकी मर्जी से, वो जो सिलेबस अल्लाह ने दिया है, वो जो सिलेबस मुमतहिन ने दिया है, उसकी मर्जी से हल करना है। और कब से पहले पहले, टाइम आउट होने से पहले पहले, और हर एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हुए एक एक स्टूडेंट को वो इन्विजिलेटर टाइम बताए ना बताए, सबको पता होता है टाइम आउट होने वाला है कि नहीं है इम्तिहान। तो मुझे बताएं, वो मोमेंट, वो मुस्लिम जिसको कुरान हदीस पढ़ने के बाद पता है कि ये दुनिया क्या है, लियबलुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ये मेरी इम्तिहान का है, अब बताएं वो बेकार ला यानी चीजों में। कभी आपने किसी स्टूडेंट को एग्जामिनेशन हॉल में बैठे हुए देखा कि वो गुफ्तगू कर रहा है, वो लतीफे सुना रहा है, वो किस्से सुना रहा है, वो नावल के किस्से डिस्कस कर रहा है, या ड्रामा डिस्कस कर रहा है, या फिल्म डिस्कस कर रहा है, या जोड़े डिजाइन कर रहा है, या म्यूजिक सुन रहा है? कभी कभी किसी नालायक से नालायक, जिसने बाद में फेल भी हो जाना हो ना, वो भी एक प्रोटोकॉल जरूर मेंटेन करता है, उसको पता होता है भाई मैं अगर ये करूंगा तो मैं क्या लगूंगा, मैं नालायक और अहमक लगूंगा। हालांकि कई दफा आप देखते हैं कि बच्चे बताते हैं मुझे तो पर्चा पता ही कोई नहीं था और मैं तो कुछ भी नहीं करके आया, लेकिन पर्चा ना हल करने वाला भी ना ऐसे काम नहीं कर रहा होता, क्योंकि उसको पता होता है भाई इस एनवायरनमेंट का एक प्रोटोकॉल है, इसमें अगर मैं यहाँ पे गाने सुनने लग पड़ूंगा या मैं फिल्मों के ड्रामे के किस्से बनाने लग पड़ूंगा तो मैं आई वुड लुक सिली एंड आई वुड लुक मैं बेवकूफ और अहमक लगूंगा। क्या ख्याल है, ये सब करते हुए हम दुनिया में अपने आप को भी अहमक नहीं लगते और ना अहमक लगने की फिक्र रह जाती। मोमिन के लिए इन ला यानी चीजों में इंडल्ज करने का तसव्वुर है ही नहीं है। अरे मुसलमान के लिए, मोमिन के लिए तो दुनिया कैद खाना है, इम्तिहान का है, उसके पास तो हुकूकुल ला भी अदा करने, उसने हुकूकुल इबाद भी अदा करने, उसके पास वक्त है इन चीजों का। बताए एक मोमिन ने तो कौन कौन से हकूक अदा करने होते हैं, अल्लाह के हक अदा करने, अल्लाह के बंदों के हक अदा करने, ये जो इतने अल्लाह के बंदे मेरे और आपके इर्द गिर्द घूम रहे हैं, ये सब मेरे और आपके इम्तिहान के पर्चे हैं, उन सब बंदों के हक अगर मैंने अदा करने हैं, और एक मोमिन और मुस्लिम ने अल्लाह के बाद अल्लाह के बंदों के हक अदा करने और हसासियत है उसको, तो क्या ख्याल है उसके पास ला यानी चीजों का वक्त रहेगा, या खराफात के अंदर, या नॉन प्रोडक्टिव कामों के पास? वो तो यही कहेगा ना भाई मेरे पास तो वक्त ही नहीं है, अभी तो मैंने अयादत को भी जाना है, अभी तो मैंने खबरगीरी को भी जाना है, अभी तो मैंने किसी की ताजियत को भी जाना है, मैं तो जनाजे में भी शामिल हुआ, उसको तो लगातार अभी तो मेरी नमाज भी रहती है, आज का मैंने कुरान भी नहीं पढ़ा, अभी तो मैं अम्मा की हालत पूछने भी नहीं गया, अभी तो मैंने अपने बहन के आंसू भी नहीं पूछे, उसके पास तो कितने काम है करने को, पूरा महीना हो गया मैंने किसी यतीम की, किसी बीमार की, किसी दुखी की मदद भी नहीं की और खबरगीरी नहीं की। एक मोमिन के लिए तो इतने काम है हकूकुल्ला और हुकूकुल इबाद में, उसकी जिंदगी में तो ला यानी कामों का वर्का ही निकल जाता है पूरे का पूरा। इस्लाम में हुस्न तभी पैदा होगा जब इस किस्म की ला यानी चीजें जिंदगी से खारिज हो जाएंगी। और ला यानी से एक और मतलब यह है गैर मुतल्लिका चीजें, गैर मुतल्लिका चीजें जो तुम्हारे साथ, जिनका कोई ताल्लुक नहीं है, उनसे क्या करो। हमारे दीन इस्लाम के हुसन के लिए फिर दूसरा मतलब ला यानी चीजों का ये है कि वो चीज जिनका हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं है, हमारे साथ कोई रिलेशनशिप नहीं है, हम क्या करें, हम उनसे भी अलग रहें। बगैर वजह के वो चीजें जिनका हमारे साथ कोई ताल्लुक नहीं, कोई रिलेशनशिप नहीं, उनके अंदर कूदना और उनके अंदर इन्वॉल्व होना, जैसे क्या कहा जा रहा है, माइंड योर ओन बिजनेस, अपनी जिंदगी गुजारो, दूसरों की जिंदगी की फिक्र करनी छोड़ दो। हदीस के अल्फाज आते हैं ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि एक अच्छे मुसलमान की निशानी ये है कि जिस चीज से उसका कोई ताल्लुक नहीं उसमें गुफ्तगू कम करे। यानी जो मेरा टॉपिक ही नहीं है, जो मेरी जिंदगी का शोभा ही नहीं है, जिसके साथ मेरा कोई ताल्लुक ही नहीं है, तजर्बा ही नहीं है, कोई मेरा उसके साथ राह रसम लेन देन ही नहीं है, बगैर वजह के उसके बारे में मैं कमेंट और उसके बारे में मैं इन्वॉल्वमेंट का मामला क्यों करूं? तो ये भी वो तसव्वुर है जिसमें सूरह हुजरात में अल्लाह ने क्या फरमाया, ला वला तजस्सुसू। ये जो तजस्सुस है ये क्या होता है, कुरेद लगाना, टो लगाना, किसी और की जिंदगी के हालात की खबरगीरी करना, कुरेद लगाना, कभी झांक के, कभी कान लगा के सुन के, कभी किस किस तरह, वो मुझे बताएं ये क्या है, ये ला यानी चीजें नहीं है।
ये तजस्सुस क्या है? और वैसे भी याद रखेगा, तजस्सुस तो कुरान का ला है, सूरह हुजरात में अल्लाह ने कहा है कि तजस्सुस मत किया करो, कुरेद और टो मत लगाया करो। कुरान का एक ला है, बिल्कुल वैसा ला जैसे शराब और जुए और जिना और कत्ल का ला है ना, वला तक्तुलू औलादकुम वला तुशरिकू बिही शैया, अल्लाह के साथ किसी को शरीक ना करो। तो जितना हम बुत परस्ती को बुरा समझते हैं, उतना ही तजस्सुस को भी बुरा ला बताया गया। कितने तजस्सुस होते, कैसे कैसे शक्लों में तजस्सुस लोगों को होता है, कान लगा लगा के बातें। वो माँ बेटा जरा दो मिनट बैठ के गुफ्तगू कर ले तो बहू को तजस्सुस होने लगता है, पता नहीं क्या किटविट कर रहे थे। हाँ भाई, वो माँ बेटा आपस में बात कर रहे हैं, और क्या तेरे आने से पहले 25-30 साल आपस में ये बातें नहीं करते थे? हाँ भाई, तब भी तो तेरे आने से पहले भी तो बातें करते थे, तेरे आने के बाद अगर उन्होंने अपनी कोई बात कर ली 10 मिनट, तो उसमें तजस्सुस की क्या बात है? वो जब तक पता ना चल जाए कि माँ ने बेटे से बात क्या की है, तब तक क्या है, तब तक कलेजा ठंडा नहीं होता। और इसी तरह माओ का भी यही हाल है। हाँ भाई, माओ का भी यही हाल है, वो जरा सी आवाज ऊंची, पता नहीं बहू डांट रही है या बेटा डांट रहा है। मतलब उनकी अपनी अजवाजी जिंदगी है, लेट देम लिव। उनके अपने मामला होते, पता नहीं जरा चुप चुप सी है, पता नहीं क्या हो, चुप है तो खुद ही बोल पड़ेगी। उनके आपस के मामला होते क्यों है, क्या हुआ, क्या नहीं हुआ, क्या खफगी, क्या नाराजगी, क्या झगड़ा, क्या तनाजा। तो ये वो सारी चीजें तजस्सुस की हैं, कि जो चीजें जिनके साथ तुम्हारे जिंदगी का कोई ताल्लुक लेना देना है ही नहीं, उनको क्या कर दो, जस्ट स्टे अवे फ्रॉम देम, माइंड योर ओन बिजनेस। अपनी जिंदगी की फिक्र, लोगों के ऐब, लोगों के मसाइल, लोगों की प्रॉब्लम्स को पहले इन्वेस्टिगेट करते हैं, उसमें तजस्सुस करते हैं, और फिर पता चल जाता है तो फिर क्या करते हैं, पर्दा डालते हैं। कुरेद और टो करते क्यों है? ताकि जरा मुझे पता तो चले, और फिर पता चले तो फिर उसकी तशहीर। ऐबो की तशहीर क्या हदीस के अल्फाज हैं, कि मोमिन को जब किसी के ऐब पता चलते हैं, हमसाए का हमसाए पर क्या हक है, हमसाए के जब बहुत से हक और हैं, उनमें हमसाए का एक हक हदीस में आता है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, हाइदा रजी अल्लाह तआला अन्हु की रवायत से हदीस है, बहुत तवील हमसायों की हदीस है, उसमें एक है कि जब तुझे तेरे हमसाए का ऐब पता चले, और हमसायों के ऐब पता चलने का इम्कान जो है ना वो बहुत ज्यादा होता है, ऊंची नीची आवाजें भी पता चलती हैं और भी बहुत कुछ पता चलता है, तो जब तुझे तेरे किसी हमसाए का ऐप पता चले तो क्या कर, उस पर पर्दा डालते, उसको पूरे गली मोहल्ले में उसकी तशहीर करने की बजाय उस पर पर्दा डालते। आपको पता है कि जब कोई किसी के ऐप पे पर्दा डालता है, अच्छा दोनों चीजें सुन ले, दोनों जाविये सुन ले, पहले तजस्सुस की, कुरेद की, फिर ऐब पता चले, फिर उनको तशहीर की। और वैसे भी सूरह हुजरात में अल्लाह ने ऐबों की तशहीर के लिए वला तलमिज़ू अनफुसकुम, एक दूसरे की ऐब चोरी ना किया करो, ऐबों की तशहीर ना किया करो, ये भी कुरान की ला है। पहले तजस्सुस, फिर तजस्सुस के बाद ऐब चोरी, दोनों पर सूरह हुजरात में वाज़ेह तौर पर ला है। हदीस के अल्फाज है कि जब कोई बंदा किसी दूसरे के ऐबों के पीछे पड़ जाता है, दरपे हो जाता है, पीछे पड़ जाता है, तो फिर क्या होता है, फिर अल्लाह उसके ऐबों के पीछे पड़ जाता है। अल्लाह बंदे के साथ बिल्कुल वही मामला करता है जो बंदा अल्लाह के साथ और अल्लाह के बंदों के साथ करता है। जब कोई किसी के ऐबों के पीछे पड़ता है तो अल्लाह फिर किसके ऐबों के पीछे पड़ता है, वो ऐप के पीछे, दूसरे के ऐप तलाश करने वाले के ऐप के पीछे फिर अल्लाह पड़ जाता है। और अल्लाह क्या है, अल्लाह समी है, खबीर है, बसीर है, अलीम है, यहां तक कि उसको बेआबरू कर देता है उसके अपने घर में भी। जो किसी के ऐप तलाश करके उसको बरादरी और माशरे में बेआबरू करता है ना, अल्लाह उसके साथ क्या करता है, अल्लाह उसके ऐबों के पीछे लग के उसको बाहर के लोगों के सामने नहीं, उसको अपने घर तक में रुस्वा और जलील कर देता है। और इसके मुकाबले में जो शख्स किसी के ऐबों में पर्दा डालता है, वादा क्या है, हदीस का वादा है ना कि जो शख्स किसी के ऐबों में पर्दा डालता है, अल्लाह सुभाना ताला फिर उसके ऐबों पे पर्दा डाल। क्या ख्याल है, चाहते हैं कि अल्लाह हमारे कुछ ऐबों में पर्दा डाल ही दे, है कि नहीं है? कितने ऐब है जो उस रहमान ने ढांक रखे हैं, कितने ऐब, कितनी कमियां, कितनी कुताइयां, कितनी खताएं ऐसी हैं जो उस रहमान का करम है कि उसने इज्जत दी हुई है, उसने वो ऐब ढांपे में। हमारे वो ऐब अगर लोगों के सामने नजर आ जाए तो शाम भाई हम किसी को चेहरा दिखाने के काबिल ना रहे, तो उसका एहसान है, तो उसकी देन है, उसकी मेहरबानी है।
अल्लाह सुभान व तआला हमें उस बड़े इम्तिहान के दिन की जिल्लतों से भी बचाए। अल्लाह उस दिन भी हमारे ऐबों पे पर्दा ही डाल दे। अल्लाह जैसे तूने दुनिया में हमें इज्जतें दी हैं और हमारे ऐबों को छुपाया है, अल्लाह उस दिन की जिल्लतों और रुसवाइयों से भी हम सबको बचा लेना। और वैसे भी ला यानी गुफ्तगु के हवाले से एक और हदीस भी है ना कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि मोमिन को क्या चाहिए कि अच्छी बात कहे वरना क्या करे, वरना खामोश। भली बात तो सदका है, अच्छी बात तो सदका है, लेकिन अगर कोई वो सदका कर नहीं सक रहा तो फिर कम अज कम क्या करे, कम अज कम खामोश रहे, लोगों को अपनी जबान के फितने से भी महफूज रखे। तो लिहाजा ये वो तसव्वुर जो यहाँ पे याद रखेगा। और वैसे भी मैं आपको ये बताऊं कि जो ला यानी कामों में और तमाम गैर मुतल्लिका चीजों में जो लोग इंडल्ज करते हैं, बुनियादी तौर पर उसका जाया क्या होता है, वक्त, सलाहियतें और माल, यही सारी चीजें लगती है ना। वक्त, सलाहियतें और माल और एनर्जीज लग जाती हैं। और ये तीनों चीजें क्या है, ये अल्लाह की नेमत भी है और अल्लाह की अमानत भी है। इस नेमत की नशुकरी और इस अमानत की खयानत से बचने के लिए भी जरूरी है कि हम इनको नॉन प्रोडक्टिव और मनफी कामों के में लगाने और जाया करने के बजाय किन कामों में लगाएं, पॉजिटिव और प्रोडक्टिव कामों में। अपने इम्तिहान की तैयारी और अपने पर्चों को रब पसंद तरीके से इस्तेमाल करने के लिए हम इन सलाहियतों को लगाएं, ना ये कि ला यानी नॉन प्रोडक्टिव कामों में हम अपनी सलाहियतों को वेस्ट करें। और मुस्लिम वैसे भी कौन सा होता है, मुस्लिम की सिर्फ मुस्लिमन हनीफन वमा काना मिनल मुश्रिकीन। मुस्लिम एक हनीफ होता है जो फोकस्ड होता है। और मुस्लिम किसकी तरफ फोकस्ड है, अरे हमें दिन में 5 दफा किबले की तरफ रुख करना ताकि हम फोकस हो जाएं। हमारा फोकस, हमारा महवर अफजल जिक्र क्या है, ला इलाहा इल्लल्लाह, ये फोकस कर रहा है कि मेरी जिंदगी का महवर मरकज क्या है, कुल इन्ना सलाती व नुसुकी व मखयाया लिल्लाहि रब्बिल आलमीन, यही तो फोकस है। तो जो मोमिन फोकस होता है उस कंपस की सुई की तरह हर तरफ जाता है, तो कंपस की सुई नॉर्थ पोल की तरफ जाती है, इस तरह मोमिन हर वक्त अल्लाह की रजा के लिए फोकस्ड होता है, तो फिर क्या ख्याल है, वो ला यानी चीजों में इन्वॉल्व होगा। अल्लाह हमें मुस्लिम हनीफ बना दे, अल्लाह हमें मुस्लिम हनीफ बना दे, अल्लाह हमारे इस्लाम में हुस्न अता फरमा दे, अल्लाह हमें हमारे अखलाक में, हमारे मामलात में और अल्लाह हमारी इबादात में हुस्न, खुशु और खुशु अता फरमा दे। रब्बना ला तुज़िग़ क़ुलूबना बादा इज़ हदैतना व हब लना मिन लदुनका रहमतन इन्नका अंतल वहाब। सुभानकल्लाहुम्मा व बिहमदिका नशहदु अन ला इलाहा इल्ला अंता नस्तग़फिरुका व नतूबु अलैक।